कभी आत्महत्या का विचार आए तो एक बार चक्कर लगा लेना पागल खाने का, आईसीयू में लगा देना हॉस्पिटल के अंदर, कि एक मरीज को बचाने के लिए, एक व्यक्ति को बचाने के लिए उसके परिजन कितनी मेहनत करते हैं, एक डॉक्टर कितना मेहनत करता है। आप कल्पना कर सकते हो, लाखों करोड़ों रुपए खर्च कर देते हैं एक जान बचाने के लिए। इसलिए दोस्तों, जिंदगी से बड़ी कोई चीज नहीं होती। अगर आप समझते हो कि मेरी आत्महत्या करने से मेरे दुश्मनों को पछतावा होगा, मेरी गर्लफ्रेंड पछतावा करेगी, भूल जाइए। कोई पछतावा नहीं करता सिवाय आपके माँ बाप के। आपको इतनी सफलता हासिल करनी है मेहनत करके कि वो कहे, आपकी गर्लफ्रेंड कहे कि मैंने ऐसा हीरा खो दिया जो वाकई में काबिल था, उसे जिंदगी भर मलाल रहेगा। इसलिए ऐसे डिसीजन भूल कर भी नहीं लेना। दरअसल आज क्या कर रहे हैं हम, हमारी एजुकेशन के अंदर क्या हो रहा है, कोचिंग वाले परसेंटेज बनाने के लिए, टॉप करवाने के लिए बच्चों को पढ़ा रहे हैं, जीवन जीने का सलीका नहीं सिखा रहे। माँ बाप भी इस तरह से महत्वाकांक्षी हो रहे कि मेरा बच्चा टॉप करे, ये करे। कभी उससे पूछा अपने माँ बाप से कि तू क्या खाता है, कैसा खाता है? अपनी इच्छा ही थोप रहे हैं। बच्चों को समझाइए, और बच्चे भी एक बात याद रखना, घर की गाय न बने, थोड़े विद्रोही बने। नहीं करनी तैयारी तो मना कर दीजिए। अगर आपके अंदर कम्युनिकेशन गैप है, माँ बाप से नहीं कह पाते हो, आप माँ बाप से कहिए आपके साथ समस्या है, तो आपके माँ बाप समझेंगे आपकी समस्या। आप कहते कि नहीं हो, आप तो बस सोच लेते हो कि बस कोई विकल्प नहीं बचा जिंदगी के अंदर, आत्महत्या कर लेते हैं। माँ बाप से मैं कह नहीं सकता, मुझे शर्म आती है। और कहते हो इतना कर्जा हो गया है, जमीन गिरवी हो गई है, प्रॉपर्टी बिक गई है। अरे बिकने दे यार, क्यों परवाह करता है तू? जब तक तेरी जान है तब तक तेरी प्रॉपर्टी है, तब तक तेरे पास पैसा है, नहीं तो कोई वैल्यू नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है। आपके माँ बाप कहते हैं कहने दो, थोड़े बेशरम बनिए, ढीठ बनिए, अगर जिंदगी के अंदर कुछ बड़ा करना है तो। महत्वाकांक्षा कभी पूरी नहीं होती, चाहे आपके माँ बाप हो, चाहे कभी किसी को। 10वीं के बाद 12वीं में ये कर ले, फिर IIT, फिर नीट, फिर IAS बन जा। महत्वाकांक्षा कभी पूरी नहीं होती। एक बात याद रखना, राहुल द्रविड़ SSB का इंटरव्यू देने जाते हैं, फेल हो जाते हैं CDS के अंदर। उसके बाद आज क्रिकेट में उन्हें एक क्रिकेट की दीवार कहा जाता है, दीवार कहा जाता है। उन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि अगर मैं फेल हो गया तो मैं जिंदगी में कुछ नहीं कर पाऊंगा। कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है। और राहत इंदौरी साहब कहते हैं कि काम गैर जरूरी है, जो सब करते हैं, जो कुछ नहीं करते वो गजब करते हैं। और एक बात याद रखना, कभी मैंने लिखा था कि टूटा हूं, खत्म नहीं हुआ, फिर से जुड़ जाऊंगा, पंख नहीं तो क्या हुआ, हौसलों से उड़ जाऊंगा, पंख नहीं तो क्या हुआ, हौसले से उड़ जाऊंगा। इसलिए जिंदगी जीने का सलीका सीखिए, थोड़ी मेहनत करना सीखिए। क्या पता भविष्य में क्या लिखा है, किसके बारे में क्या लिखा है। ऐसे डिसीजन नहीं लेने जिंदगी के अंदर, कभी हताश नहीं होना। जिंदगी में जब भी हताशा हो, निराशा हो, एकांत में चले जाइए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए बातों को, कभी भी उनको मन में मत रखिए, कभी चिंतन का समय दीजिए। और हमेशा आप ज्यादा महत्वाकांक्षी भी ना बने, ठीक है? आपके अंदर जितना टैलेंट है उसको यूटिलाइज कीजिए। और जिंदगी यहीं पर खत्म नहीं हो जाती कि बस विकल्प नहीं बचा। कितनी बेहूद की बात है, वो तो IAS बन गया मेरा दोस्त, मैं नहीं बन पाया, उसका सिलेक्शन हो गया, मेरा नहीं हो पाया, मैं क्या करूंगा? हो गया तो हो गया, शायद ऊपर वाले ने किसी और काम के लिए आप लोगों को चुना है। अगर आप इस फील्ड में नहीं जा रहे तो ऊपर वाले ने किसी बेहतर काम के लिए आपको यहां पर भेजा है। हो सकता है कोई काम आपसे लेना चाहता है, वो इतिहास बना सकता है। गोविंदा एक सरकारी फॉर्म भरने जाता है नौकरी के लिए, सिलेक्ट नहीं हो पाता, वो असफल हो जाता है। लेकिन आज गोविंदा बॉलीवुड के अंदर वो धमाल मचाया उसने कि आप कल्पना कर सकते हो। इसलिए कभी भी निराश नहीं होना जिंदगी के अंदर। और दोस्तों, खुदकुशी करने वालों को यही हासिल होता है, कातिलों की फहरिस्त में वो शामिल होता है, कातिलों की फहरिस्त में वह शामिल होता है। जिंदगी जीकर सीखो। अरे कुछ नहीं कर पाओ तो समाज के लिए जिंदगी को दान कर देना। काफी लोग हैं आप जैसे गरीब लोगों को पढ़ाना, जिंदगी में खर्चा पानी चल जाता है व्यक्ति का, इतना तो व्यक्ति कमा लेता है। इसलिए अरे BA कर लेना, आर्ट्स ले लेना, कुछ मत करना, घर पे बैठे रहना। नशा तो नहीं कर रहे आप, ड्रग्स तो नहीं ले रहे आप, गलत काम तो नहीं कर दिया आपने किसी का रेप तो नहीं कर दिया, किसी की हत्या तो नहीं कर दी, फिर आत्महत्या किस लिए करनी? किस बात का मलाल आपको? केवल छोटी सी असफलता, कॉलेज में सिलेक्शन नहीं हो पाया, IAS नहीं बन पाए। अरे नहीं बन पाए तो नहीं बन पाए। कुछ लोग कल क्या पता तुम इतने सफल हो जाओ कि IAS IPS आपकी सिक्योरिटी में लगे। हो सकता है ये भविष्य के बारे में, मुस्तकबिल के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। कई लोगों को जानता हूं मैं आज जो नहीं बन पाए। मनोज वाजपेयी, उनके पिताजी उनको IAS बनने के लिए भेजते हैं, वो नहीं बन पाए। आज फिल्मों में जब वो कहीं आते हैं, बाहर विजिट करने आते हैं, IAS IPS उनकी सिक्योरिटी में लगते हैं। जगदीश सिंह साहब IAS बनाने उनके पिताजी भेजते हैं, उनको नहीं बन पाते। तो ऐसे कभी मलाल नहीं करना। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। और इस मैसेज को हर छात्र तक पहुंचाए ताकि जो आज नीट में सुसाइड हुआ है एक बच्चे का, ऐसा कभी ना हो। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं रामावतार नागर इसी तरह हाजिर होता रहूंगा। धन्यवाद।